वेलकम बैक टू सारे इलेक्ट्रिकल। आज मैं दोस्तों आपके लिए लेके आऊँ सीलिंग फैन की वीडियो लेके आऊँ, जिसके अंदर हम दोस्तों इसका साइज बनाना दिखाएंगे। और ये देखिए दोस्तों, हमने पंखा ओपन कर लिया। क्रॉम्पटन ग्रिप्स का हमारे पास ये सीलिंग फैन है और ये दोस्तों बहुत ही यूनिक सीलिंग फैन है। इस तरीके का सीलिंग फैन आपको दिखने को भी नहीं मिलेगा। अभी दिखाता हूँ मैं। सबसे पहले दोस्तों इसके निचले कवर का, ये पंखे में दोस्तों मेन प्रॉब्लम क्या रहती, इसमें दोस्तों ये पंखा आवाज़ कर रहा था। तो उसमें दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको दो चीज़ सीखने को मिलेंगी। इसमें दोस्तों बैरिंग तो डलना है, इसके साइज भी कटे हुए थे, वो मैं अभी आपके सामने शेयर करूंगा कि साइज आप किस तरीके से बना सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों पुलर की सहायता से हम बैरिंग को अपने निकाल लेंगे। ये देखिए दोस्तों, पुलर को मैंने हल्के हल्के घुमा रहा हूँ मैं, और नीचे की ओर से बैरिंग ये ऊपर की ओर खींच रहा है पुलर। तो इस प्रकार से कवर को किसी प्रकार की हानि भी नहीं पहुंचती। और ये देखिए बैरिंग हमारा बिल्कुल एकदम परफेक्ट तरीके से निकल चुका है। अभी दिखाता हूँ मैं बैरिंग। अभी ये देखिए बैरिंग हमारा देखिए पुलर के अंदर है। ये देखिए दोस्तों नीचे की शाफ्ट, ये देखिए जहाँ मैं उंगली लगा रहा हूँ, ये शाफ्ट आप नीचे से कट चुकी है। ये देखिए ऊपर की साइड से भी ये शाफ्ट हल्की हल्की कट चुकी है। नीचे ऊपर वाला बैरिंग दोस्तों बिल्कुल एकदम परफेक्ट है। तो उसमें हम ऑयल और ग्रीस डाल के उसे एज इट इज छोड़ देंगे। देखिए निचले के लिए हमने नया बैरिंग ले लिया है। ये देखिए ये बैरिंग दोस्तों, ये देखिए मैं यूं ही हाथ से डाल रहा हूँ और ये यूं ही निकल रहा है। तो इसके लिए दोस्तों हमें क्या करना पड़ेगा, इसलिए दोस्तों हल्का सा लूज है। तो आप इसमें आपको इसमें फाइल की मदद से हल्के हल्के टक मार लीजिए। इसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है। और अगर बिल्कुल हल्का सा लूज है, जैसा ये था लूज, क्योंकि आधी शाफ्ट कटी थी, तो आप इस पर हेल्प भी डाल दीजिए, ये वहीं के वहीं जाम हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इसको आपको जाम जरूर करना है, नहीं तो ये पंखे में आपको बाद में दिक्कत होगी। क्योंकि दोस्तों आप वाइंडिंग देख सकते हैं, अभी वाइंडिंग इसकी भी एकदम परफेक्ट है। तो इस कंडीशन में क्या होता है, जब साइज हमारा कट जाता है तो वाइंडिंग जब मैग्नेट बनाती है तो ये रोटर से चिपक के चलने लगती है एक साइड से। यानी कि एक साइड जब उसमें प्ले हो जाएगी साइज में, तो एक तरफ रगड़ के चलेगी। ये देखिए ऊपर वाली शाफ्ट का ज़्यादा कट हुआ, तो इस प्रकार से हम फाइल से टक मार के, यानी कि रेती से टक मार के, या कोई छैनी आपके पास, पर वाइंडिंग में चोट न लगे इस बात का आप ध्यान रखें, वरना आपका नुकसान हो जाएगा, वाइंडिंग खराब हो सकती है। इस प्रकार से दोस्तों हल्के से टक मार लीजिए, हल्के हल्के, जो कि बैरिंग इसके ऊपर फंसता हुआ जाएगा। निचला बैरिंग दोस्तों हल्का सा था, तो उसे एल्फी डाल के हमने टाइट कर दिया है। और ये देखिए दोस्तों, सिंपल ट्रिक से इस तरीके की परेशानी से आप बच सकेंगे। और इस चीज़ को आप दोस्तों आप घर पे भी रिपेयर कर सकते हैं दोस्तों, क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद कोई पंखा आपका नॉर्मल चल रहा है, उसे काफ़ी टाइम हो गया, तो इस तरीके की परेशानी उसमें आनी है। क्योंकि दोस्तों इनमें हम वेल्डिंग से शाफ्ट नहीं बनवा सकते, क्योंकि दोस्तों जब ज़्यादा शाफ्ट कट जाती है तो उसमें उस कंडीशन में क्या होता है, उस पर शाफ्ट पे वेल्डिंग करवा के खैरात मशीन के द्वारा उसे बैरिंग साइज के अकॉर्डिंग सही करवाया जाता है। लेकिन जब आप वेल्डिंग करवाएंगे वाइंडिंग हुए हुए स्टेटर पे, तो आपकी वाइंडिंग ऑब्वियस है ख़राब हो जाएगी। तो उस चीज़ से बचने के लिए ये ट्रिक इस्तेमाल की जाती है। ये देखिए दोस्तों, पंखा बिल्कुल एकदम परफेक्ट सेट हुआ है हमारा, स्मूथ है। इसके बाद मैं कनेक्शन करके चला के भी दिखाऊंगा आपके सामने। इसमें किसी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं आएगी। और इस तरीके से आप कोई भी पंखा या कोई भी आपका एग्जॉस्ट फैन है या कोई पानी की मोटर है, बैरिंग साइज जिसमें दोस्तों बैरिंग लगता है, बुश शाफ्ट होते हैं तो उसमें बुश शाफ्ट चेंज कर देते हैं। उसमें भी क्या होता है दोस्तों, आपका बुश घिस जाता है। तो वो चीज़ जब आपका बुश कट जाएगा, उसका साइज यानी कि कट जाएगा, मेरी बात को समझना दोस्तों ध्यान से, ये बहुत बारीकी बता रहा हूँ मैं आपको। शाफ्ट में जिस टाइम बुश जाता है तो बिल्कुल एकदम एक्यूरेट साइज होता है, उसमें बाल बराबर भी स्पेस नहीं होता है। लेकिन धीरे धीरे चलते चलते मोटर उसमें हल्का सा स्पेस भी आ जाता है। तो उस टाइम क्या होता है, जब हमारी वाइंडिंग मैग्नेट बनाती है तो रोटर एक तरफ चिपक के चलने लगता है, जिस कारण से क्या होता है, हमारी वाइंडिंग भी हीट होती है और मोटर धीरे धीरे गर्म होने के कारण वो चीज़ वाइंडिंग खराब कर देती है। तो जब भी आपके घर में कोई सी भी मोटर आपको लग रहा है वो चीज़ जाम हो रही है, या आपका कंडेंसर वीक है, कंडेंसर वीक होने के कारण भी ये चीज़ सब चीज़ें आती हैं, तो उन सब चीज़ों का ध्यान रखिए आप। ये देखिए दोस्तों, चलिए चलते हैं वीडियो में आगे अपने दोबारा। पंखा हमारा एकदम फिट हो चुका है। कनेक्टर लगाने के बाद दोस्तों कनेक्शन कर लेंगे हम इसके। सबसे पहले दोस्तों कनेक्टर लगाने से पहले या कनेक्शन करने से पहले वाइंडिंग का अर्थ चेक कर लें। जब हम कोई भी पुराने पंखे में ठोका पीटी करते हैं तो उसके पेपर चढ़ जाते हैं, अर्थिंग की प्रॉब्लम भी आ सकती है। तो हमेशा दोस्तों कोई भी काम करने से पहले सावधानियाँ देख लें, करंट को चेक कर लें हमेशा। ये देखिए मैंने करंट चेक करने के बाद अब कंडेंसर लगाया, उसके बाद इसके चक्कर देखेंगे दोस्तों। इसका कंडेंसर वीक है, ये दोस्तों हल्का घूम रहा है, इसमें दूसरा कंडेंसर लगाना पड़ेगा मुझे। ये देखिए दूसरा कंडेंसर लगा लिया। ये देखिए अब आपके सामने सीरीज टच करते ही कितना एकदम स्पीड से घूम रहा है। ये देखिए चक्कर देख सकते हैं आप, जैसे कि अब ये देखिए दोस्तों, ये भी सीरीज में लगाया मैंने, और सीरीज में आप इसकी स्पीड देख सकते हैं। इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो।